हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हम बनाएंगे राजमा की सब्ज़ी, जिसे मैंने पहले बॉईल करके रख लिया है। रात भर भिगा के रखा था मैंने। और अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है, उसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। देखिए, प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसमें हम 1 चम्मच हल्दी डालेंगे और लाल मिर्च डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर। हमें प्याज में ही ये मसाले डालने हैं और इसे अच्छे से भूनना है। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे हम, राजमा का ही पानी लिया है मैंने। और इसको अब मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर के साथ अच्छे से भूनेंगे हम जब तक इसमें से तेल ना निकलने लगे। काफ़ी अच्छे तरीके से भूनना है इसको, टमाटर और प्याज को। ये देखिए, तेल दिखने लगा है ग्रेवी में से। और अब इसमें हम मलाई डालेंगे। 1 चम्मच बड़ी भर के डाली मैंने और इसको अच्छे से मिला के और भूनेंगे। और इसमें से अब फिर दोबारा से तेल निकलने लगेगा, जब तक हमें भूनना है इसको। ये देखिए, इसमें से अब तेल निकलने लगा है। अब इसमें हम दालचीनी डालेंगे। थोड़ी सी दालचीनी लिए मैंने। और गरम मसाला लेंगे हम थोड़ा सा। इसी टाइम डालना है हमें, इसको भूनना है मसाले के साथ। और फिर हम इसमें राजमा डाल देंगे। अब राजमा डालने के बाद हम इसे 10 मिनट तक पकाएंगे। दालचीनी से राजमा का टेस्ट बढ़ जाता है। आप डाल के देखें, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और बस थोड़ा सा पका के इसको हम बंद कर देंगे। राजमा हमारा हो गया है रेडी।